फिर दुआ की, और तुम्हारा रब तो कहता है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ सुनूंगा, कबूल करूंगा। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, मांगो मुझसे। एक हदीस में आता है कि इंसान का मामला यह कि उससे मांगा जाए तो उससे ग्रां गुजरता है, मुझसे क्यों मांगा। अल्लाह का मामला यह है कि ना मांगोगे तो नाराज होगा, मांगो उससे। वो तो अब ये वक्त वही है जिसके बारे में कहा गया हदीस में कि अल्लाह ताला समाए दुनिया तक नाजिल होते हैं रात के पिछले पहर, और फिर एक निदा होती है, हल मिन मुस्तगफिरिन फअगफिर लह, है कोई इस्तिगफार करने वाला कि मैं उसे बख्श दूं। हल मिन साइलिन फअतीहु, है कोई मांगने वाला कि मैं उसे अता करूं। तो फरमाया वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिलीन। यकीनन वो लोग कि जो मेरी इबादत से तकब्बुर की बिना पर एराज करते हैं वो दाखिल होंगे जहन्नम में ज़लील और खार होकर।